Good morning. So I, on behalf of Expert Professional Academy, I welcome Mr. Yagnesh Patel for today's guest session. Taale vajavle tari chaltil. Okay. I have invited him specially from Gujarat. He hails from Surat, and I'm very proud to say that he is my student, and today he knows much more than me as far as this area of technical analysis is concerned. But I remember him as a student almost 6-7 years back, maybe more than that, when he had come to me and he had said that, "Madam, please tell something about stock market." And we used to discuss every day, maybe half an hour, 45 minutes about stock market. And he said, that's how I started to like this area of stock markets. And mujhe bhi aise laga nahi tha ki kabhi kisi ko aise in general bata dungi. And some person will make an entire career in this field. And aise koi aisa aisa chota mota career nahi. He is a regular guest speaker at CNBC Awaaz. And every week he comes there for technical analysis. Ab technical analysis kya hai, kya nahi, I guess he is a better person to speak about. He has also started his own proprietary concern named Just Money Care. And I think he has gained a lot, he has achieved a lot in this short span. So today we are fortunate to have him here. And I hope in this next one and a half hour, you'll be able to get a fair amount of knowledge on exactly what is technical analysis and how we can use this for our trading and investing decisions, right? So without wasting a lot of time, I hand over the mic to Yagnesh. Good morning, all of you. And first of all, I am very thankful to Mrs. Rachana, Madam, jinhone mere ko opportunity diya yahan pe aaj platform pe, jahan pe main young blood ke saath ek interact kar saku, jo ek area hai technical analysis. To kin kin log excited ho aaj ke session ke liye? Raise your hand. See, my hand is always up in area of technical analysis and trading, investing. So that's good ke aaj early morning aap yahan pe aaye ho, jo kafi log nahi kar pate. So first of all, clap for yourself. Theek hai? Sabse pehla point rahega ke why research? Agar aap market mein kaam karna chahte ho, तो रिसर्च सुना होगा कि रिसर्च करके आप शेयर लीजिए. सुना है? यस और नो? सुना है? तो इम्पोर्टेंस है या फिर आपको ऐसा लगता है कि कुछ भी ये लोग न्यूज आ जाता है ना, इधर उधर हो जाता है, तो रिसर्च का क्या मतलब है, फिर क्या करने का क्या जरूरत है? ऐसा डाउट आता है क्या? क्योंकि कुछ भी हो जाता है. कल देखिए, कर्सों का मार्केट देखिए, फॉरेन मार्केट्स अपसाइड होते हैं तो हमारा मार्केट नीचे खुलते हैं, और हमारा उम्मीद होता है कि हम भी उनके साथ अच्छे से शुरुआत करें अपने मार्केट की. तो ये इज इट रेलेवेंट के रिसर्च करना चाहिए? यस, करना चाहिए, जरूरी है. मगर हो तो नहीं रहा मार्केट में, तो हमको रिजल्ट्स अलग ही मिल रहे कुछ. तो सही में लगता है कि रिसर्च इज इम्पोर्टेंट और कुछ काम आएगा? कुछ कुछ स्टॉक्स के है जो फंडामेंटली कुछ कुछ चीजें पता नहीं चल पाती हमको, तो वो तो रिसर्च में हम नहीं लगा, पता नहीं लगा पाए, तो फिर क्या करेंगे, उसको इंटरप्रेट कैसे करेंगे? अच्छा, एग्जांपल लेते हैं कि आज आपको एक स्मार्टफोन या टैबलेट खरीदना है, तो आप पहला क्या क्या करोगे? सबसे पहले एनीवन? ऑनलाइन चेक करेंगे सब. उसमें से आप पहले कुछ तो ब्रांड सिलेक्ट करोगे और उसमें प्रोडक्ट सिलेक्ट करोगे. फिर आजकल तो बहुत सारे अवेलेबिलिटी है कि अलग अलग ई कॉमर्स वेबसाइट पर हम प्राइस भी चेक कर लेंगे उनके. ठीक है, क्या हुआ, ये वन टाइम ऑफ रिसर्च हुआ आपका जो भी प्रोडक्ट के लिए बारे में. तो और वो एक ऐसा प्रोडक्ट है जो हमेशा डेप्रिशिएट ही होगा मोस्ट ऑफ द टाइम. यू नो, बीइंग ए सीए एंड स्टूडेंट, आपको ये पता ही होगा, एप्रिशिएशन एसेट और डेप्रिशिएशन एसेट, करेक्ट? और जब बारी आती है शेयर्स, इन्वेस्टमेंट्स, म्यूचुअल फंड्स, तो वहां पे हम क्या करते हैं? ब्लाइंडली ट्रस्ट कर लेते हैं ना हमारा जो ब्रोकर या एडवाइजर है. और मोस्टली क्या होता है कि मेरे फैमिली में मेरे चाचा का लड़का है, वो स्टॉक मार्केट में 5 साल से है, तो उसने बोल दिया ये म्यूचुअल फंड ले लो, सही रहेगा. अब वो उसके इंटेंशन गलत नहीं है, बट कितना उसका रिसर्च है उसके अंदर, कितना उसका नॉलेज है, वो इंपॉर्टेंट है. और वो तो आने वाला टाइम ही बताएगा. रिसर्च का पर्सन भी ऐसा 100% नहीं बोल पाएगा कि यही ले लो और ये चलेगा ही. नो बडी विल गिव यू गारंटी इन स्टॉक मार्केट.
इट्स अ प्रोबेबल मार्केट, पहले ये समझिए. सो इम्पोर्टेंट रिसर्च ये है कि देर आर टू वेज ऑफ रिसर्च इन फर्स्ट स्टॉक मार्केट फॉर इक्विटी एंड डेरिवेटिव्स. वन इज फंडामेंटल एनालिसिस एंड सेकेंड वन इज टेक्निकल एनालिसिस.